गिर गया था तो वो पता है ज्यादा चोट तो नहीं लगी। तो ये एक बैलेंस होता है, ऑब्वियसली बहुत मुश्किल होता है माँ के लिए, देखना कि आपका बच्चा गिरा है जो जीता। डू यू प्रॉमिस? Yeah. यू प्रॉमिस ऑन कैमरा? Yeah. नहीं, जो जीता उसकी बात। अगर मैं जीत गई, Assalamualaikum. This is Ayesha Nasir and welcome back to our vlogs channel. I hope आप enjoy कर रहे हैं जो अभी तक vlogs हो रहे हैं। कल you saw me getting needles in my neck and आज actually बिल्कुल दर्द नहीं हो रही, so काफ़ी like impressed हूँ मैं कि even though उन्होंने कोई 20 दफ़ा मेरी गर्दन में सुइयाँ खुबोई हैं, बिल्कुल दर्द नहीं हो रही। आज आप मुझे देखेंगे इन फुल ऑन मॉमी मोड। सो जो मेरा फोर्थ सन है शारान, he is 7 years old, वो आया हुआ है हॉर्स राइडिंग के लिए। तो I've come to cheer him on. He loves horse riding. उसे बहुत शौक है घोड़ों पे बैठने का, घोड़ा मतलब हॉर्स राइडिंग सीखने का। मेरे बड़े 2 बच्चों को भी बहुत शौक है। तो मैं आज आई हूँ उसे इनकरेज करने के लिए। एंड मेरी कोशिश होती है कि रोज़ मैं किसी बच्चे के साथ काम में से टाइम निकाल कर उनकी एक एक्टिविटी में उनके साथ रहूँ। So come, let's see how Shahran does. Where is Shahru? Shahru किधर है? ओहो, तो अभी वो किधर है? गिर गया था तो वो पता है कि ज्यादा चोट तो नहीं लगी? बैठ गया है घोड़े पे? Horse for a little while. No, please. I just want. We'll just walk on the horse. Baby, it's okay. Look at me now. Why, Shahran? You have to. It's not a big deal. घोड़े से गिरना हर सवार गिरता है। I don't want to do it. अच्छा शाहरान, एक सेकंड। नहीं, आपने डाइव कर ली घोड़े से? तो गिरे कैसे? Not on purpose. बैलेंस खराब हो गया? Yeah, then I just fell forward. अच्छा, तो अभी थोड़ी सी हॉर्स राइडिंग करके मामा को तो दिखाओ। No. अच्छा, उर्दू में बोल के तो मामा को दिखाओ। उर्दू भूल गए हो सारी? Yeah. चलें फिर हॉर्स राइडिंग। Can you ask them if I can do it here? I want to do it here. बच्चे पहले उधर सीखोगे तो बाहर सीखोगे ना। Here. शाहरान, उधर घोड़ा कहीं भाग नहीं सकता, इधर तो भाग जाएगा। इधर तो ये सॉफ्ट नहीं है ना, तो उन्होंने मिट्टी रखी हुई है, ये जमीन है, इसीलिए रखी हुई है कि अगर आप जैसे बच्चे गिरें तो देखो आपको कोई चोट ही नहीं लगी। और ये पता है मामा की दुआएं हैं सारी, जो मामा दिन रात आपके ऊपर पहुंचती हैं। नहीं, आप ये देखिए मिरेकल, लुक एट मामा की दुआएं। So Mama, I won't let the horse run. I can have control. Oh really? तो उधर तो गिर गए हैं। आओ ना, मामा को करके दिखाओ। No. इतनी देर से मामा ने आपकी हॉर्स राइडिंग नहीं देखी। शाहरान, प्लीज। Do you want to race to the end? Okay, अगर मैं जीत गई तो आप हॉर्स राइडिंग करेंगे, प्रॉमिस? अच्छा, अब शाहरान और मैं करने लगे हैं रेस। जो जीता उसकी बात माननी चाहिए। Till that end. ओके, लेकिन जो जीता, do you promise? Yeah. Do you promise on camera? Yeah. नहीं, जो जीता उसकी बात। अगर मैं जीत गई तो आप हॉर्स राइडिंग करेंगे। Take off my shoes? मैं भी उतारने लगी हूँ। अगर मैं जीत गई तो आप हॉर्स राइडिंग करेंगे। Yeah. और अगर मैं हार गई? Then I will not. Okay. 1, 2, 3, go! No. मुसलमान कभी अपना वादा नहीं तोड़ते। या 10 मिनट के लिए करके दिखा दो। No. फिर आपने प्रॉमिस किया है। I don't care. भाई देखो क्या शाहरान, ये क्या कर रहे हो आप? हाँ, शाहरुख कम है। मैंने आपको पहले भी कहा था ना, लेट्स टॉक अबाउट इट। नो, ये गुस्सा नहीं अच्छा लगता बेबीज पे, बड़ों पे भी नहीं लगता। शाहरान, कम बैक। शाहरुख, अच्छा मेरी बात तो सुनो ना शाहरान, डोंट वॉक अवे, कम बैक मामा के पास। शाहरान, कम टू मामा क्या के बात सुनो। शाहरान बेबी, वो देखो, look at that guy, he's doing it without a helmet, not safe, without a helmet. Shahran, I said come here,
You already know I'm faster than you. Wait, wait. I'm not. अच्छा ओके वेट, आप हारे हो ना मामा से? अच्छा आपको बात माननी चाहिए ना वैसे? I don't care. ओके No. माननी चाहिए ना, आप नहीं मान रहे वो अलग बात है, लेकिन आपको माननी चाहिए कि नहीं? I'm not doing right आपका now. क्या ख्याल है? I'm not. ओके मामा की कोई और बात मान लो। I don't. क्यों, मैं जीती हूँ, मेरी बात माननी है। आओ फ्लावर शो पे चलते हैं। Why can't we go to the flower show? उधर लगा हुआ है। Go yourself. नहीं मैंने तो आपको लेके जाना है। I'm not coming. अच्छा फिर आप मेरी क्या बात मानोगे? I'm not. नहीं फिर आप हारे हो तो आप मामा की क्या बात? नहीं मैं हारती हूँ तो मुझसे आप बातें मनवाते हो। I'm going. अच्छा आओ लेट्स गो जस्ट मीट द हॉर्सेस। No. ओके वी वॉन्ट, चले ही गए हैं घोड़े, लेट्स जस्ट गो मीट देम। ये वाले घोड़ों आओ उनके स्टेबल चलते हैं, आ जाओ। मैं जाऊंगी आपको लेकर, आओ इनके स्टेबल चले। हाँ आ जाओ, आओ उनके स्टेबल्स चलते हैं। अच्छा फिर अगर क्योंकि मैं जीतती हूँ आप कल राइडिंग करोगे? शाहरान क्या मतलब है नो? अच्छा लेट्स गो टू द हॉर्सेस, जाके देख। अच्छा फ्लावर शो चलना है? यस क्या करना है? वो देखो दैट गाइस, ओ माय गॉड वो भी बंदा गिर गया। शाहरान लुक, What? वो हॉर्स भाग गया है। वो देखो बंदा कहाँ गिरा है, हॉर्स भागा है। I don't see anyone. अभी भाग के गया था। You're lying. शाहरान आपने नहीं देखा सफेद घोड़े को भागते हुए? No. इधर से भाग के गया इतनी तेज। Where did he go? आस्क हिम, उर्दू में पूछो उनसे। सफेद घोड़ा, वो सफेद घोड़ा कहाँ गया है? तो वो उसके ऊपर कोई सवारी कर रहा था, कोई बंदा गिरा है? वो कह रहे हैं गिरा है। कम लेट्स सी कौन गिरा है। शाहरान आप तो हर चीज पे कह रहे हैं आई डोंट वांट टू, आई डोंट वांट टू, आई डोंट वांट टू, ये क्या बात हुई? शाहरान, शाहरान कम बैक। शारू बेबी ऐसे नहीं करते, कम बैक, कम। ओह लुक, you know what this is called? Bareback horse riding. The very good riders ride without saddles. They ride the horse without a saddle. Imagine. Can you do that? Yeah. Ride a horse without a saddle. Can you get me Fanta? Okay, done. Done deal. जी लाए हेलमेट और जूते। हाई फाइव, Deal. हाई फाइव। नो मामा का कहना ही डील है। हाई फाइव, अप हाई, डाउन लो, too slow, too slow, too slow. You too slow man. I want to ride my favorite. अच्छा कुछ भी राइड कर लो, इतना बड़ा सवार है, जब गिरते हो तो सवार बन जाते हो, आपको ये पता है? जो नहीं ना गिरा वो सवार ही नहीं है। डू यू नो दिस? जो नहीं गिरता वो सवार ही नहीं। कामरान साहब अब आपको पता चल गया ना कि गिरने से कुछ नहीं होता, अब गिरते रहो। Yeah, but like it hurts when you do कहाँ it. ये इसको बस 10 मिनट के लिए बिठा दें ताकि इसका डर उतर जाए। जी वो तैयार है जी, इतना बड़ा सवार है ये, पिनाए पिनाए, इतना बड़ा सवार है मेरा छोटू। जरा भी ले आप, जरा भी लेना, आइस पार लेना, High score. आइस पार ले आ वापस। सवार बन गए हो, सवार। जो बच्चा गिरता है ना वो सवार बनता है, गिरते हो तो सवार बनते हो। जो कहे ना कि मैं कभी भी नहीं गिरा, इसका मतलब है वो सवार ही नहीं है। शारू you can even go tell your class Yeah, fellows. I also fell on high score. It's okay. Because when गलती कभी घोड़े की नहीं होती, सवार की होती है। whenever अब आप सवार बन गए हो, अब आपने रोज गिरना है। not impressive. ये अंकल कामरान को भी बेचारों को पंजाबी उर्दू आती है, हर बंदा आपसे उर्दू में बात करता है, जवाब अंग्रेजी में देते हो, उनको आधी बात तो आपकी समझ ही नहीं आती। चलें जी। अच्छा ये देखे ना मेरा छोटा सवार, ओए छोटे सवार, छोटा सवार, छोटा सवार, कुछ नहीं करा दें। मैं पकड़े, मैं खुद बोलता, ठीक है? बाहर जरा मैंने दे Mama, what is this fall off? कुछ नहीं होएगा, फॉल्स ऑफ, विल पिक इट अप।
उठाते हैं। सर दे ला दे। वो कहते हैं आपके बराबर नहीं है। चलो इधर बड़ा बड़ा रखा जाएगा, मैं देना मैं आपको। आप इन नेपाल ले कैसे हो? किच्ची दे दो, किच्ची किच्ची। मामा से तो हार जाते हो हैं। मामा से जो बच्चा हार जाता है। चल भाई चल। चढ़ जा खुद ही चढ़ जा। ये नीचे कर दे थोड़ा। नीचे कर दे तो नीचे, ठीक है जी। शारू गुड़ तो लाया करो अपने घोड़ों के You लिए। never give me. Can I bring it tomorrow? आप गुड़ खाओगी? हाँ स्पॉट। She's waiting for गुड़। It's a he. He's- Ask. चलें जी, चढ़ जाए। Sir, high spot. लड़का है या लड़की? लड़का है। See? With the saddle। चमड़े थी। हाँ चमड़े पर कब लो ना पानी। चमड़े कैंटर करा था यार। कैंटर वाला खौफ पड़ी। No, but then they can't come behind the horse. Of because course the they horse won't. is- They'll stand in the center away You from can't you। come behind the horse. अच्छा आप उर्दू में बोलोगे तो उन्हें समझ आएगी। हम सबको उर्दू आती है। You know शारू आप English? उर्दू क्यों नहीं You know बोलते? English? अब मैं भूल गई हूँ। Mama, I'm But- not doing right now. आपको बहुत अच्छी उर्दू आती है। आप I बोलते don't. बोलोगे तो आएगी ना। Go Sharu, go. Go my baby. Do not hold the saddle. Sit Mama, in I the. can't do it. Good job. Good job. कमर सीधी। Good job. नहीं चल नहीं और करना है बस। थोड़ा सा और। करनी है कि you want to go home now? I think. Can I do a little trot alone in the जाओ circle? ट्रॉट करना है इसने। Go. Do it. Hi, Mama. तो आज बेसिकली हुआ ये था कि जब शहरान अपनी क्लास के लिए आया था, मेरे पहुंचने से पहले वो घोड़े से गिर गया। एंड क्योंकि वो गिर गया, वो घबराया हुआ था, वो फिर से नहीं चढ़ना चाह रहा था। एंड मुझे लगता है कि इन मौक़ों पे बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे को कॉन्फिडेंस दें, उसे इनकरेज करें। तो आपने देखा कि मुझे काफ़ी टाइम लगा उसको इस बात पे लाने के लिए कि भाई आप फिर से चढ़ो, आप फिर से चढ़ो। एंड ये बहुत ज़रूरी होता है ताकि बच्चे के दिमाग में वो खौफ ना बैठ जाए। माशाल्लाह वो फिर से चढ़ा एंड आप देख रहे हैं कि वो खुश है। एंड ये बहुत ज़रूरी है कि आप अगर आपका बच्चा हॉर्स राइडिंग या कोई भी ऐसी स्पोर्ट करता है जिसमें चोट लगने की डर हो, जैसे फुटबॉल में भी होती है, स्केटिंग में भी होती है, इन सब स्पोर्ट्स में होती है, तो आपको ना उनके साथ ज़रा चलना होता है। उनको ज़्यादा भी नहीं पुश करना कि वो ऐसे रिस्क लें जो खुदा न खास्ता उनके लिए ख़तरनाक हो सकते हैं, बट उन्हें पीछे भी नहीं इतना खींचना कि वो डर के बैठ जाएं। तो ये एक बैलेंस होता है। ऑब्वियसली बहुत मुश्किल होता है माँ के लिए देखना कि आपका बच्चा गिरा है। तो मैं तो दुआएं फूंक के, लेकिन आई थिंक कि आज के व्लॉग में एक बहुत अच्छा लेसन है फॉर मदर्स कि अगर आप अपने बच्चों को मोटिवेट करें, इनकरेज करें, उनके साथ गेम्स खेलें। लाइक शाहरुआ मैंने पहले शर्त लगाई कि मैं कौन जीतेगा, मैं जीत गई, फिर भी शाहरु मेरी बात नहीं मानना चाहता था, फिर हम लगे रहे, अब माशाल्लाह ही डिड इट। सो जस्ट कीप ट्राइंग। आई थिंक द बेस्ट वे टू बी अ मदर इज़ कि बस आप ट्राई करते रहो, अल्लाह ताला बरकत डालते हैं। थैंक यू एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट व्लॉग।